ये आंटी जी दवाई देती है फ्री में। किसी को भी पथरी हो, जोड़ों में दर्द हो, बवासीर हो, शुगर, ये किसी के जोड़ों में दर्द हो तो फ्री में देती है दवाइयाँ ये। और ये वाली है बवासीर की, ये पथरी की है, ये शुगर की है। ये शुगर की दवाई है। अगर किसी को चाहिए हो तो इनसे कांटेक्ट करके ले सकते हैं।